अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर अतीकुर रहमान। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हमारा एक ख़ास टॉपिक है कि रात को सोते हुए दांतों का पीसना या घिसना, घिसाने की वजह से जब दांत घिस जाते हैं तो कौन से नुकसानात होते हैं और ये अमल क्यों होता है, सारी बात डिटेल से करते हैं। सबसे पहले तो दांतों का ओवरऑल हाइजीन किया करें ताकि आपके दांत आपकी लाइफ में आपका साथ दें और वर्किंग करते रहें, खाने और चबाने में मदद दें। रात को जब अक्सर पेशेंट जो हैं रात को सोते हैं तो दांतों को आपस में पीसते हैं, रगड़ लेते हैं। रगड़ने से क्या होगा कि दांत आपके आहिस्ता आहिस्ता घिसते घिसते इतने के घिस जाएंगे कि आपके गम बाहर आ जाएंगे और दांत सारे घिस जाएंगे। इससे खाना चबाने में और खाने में बहुत तंगी होगी, आपके मसूड़ों में खून आना शुरू हो जाएगा, आपका वर्म पैदा हो सकते हैं, आपके दांतों में दर्द, ठंडा गर्म और दांत रिमूव करने पर नौबत आ सकती है। इसका जो बेहतरीन इलाज है, ट्रीटमेंट है, इसके लिए एक नाइट गेट होती है, यानी एक प्लास्टिक की एक हम दांतों के ऊपर एक लेयर बनाते हैं। ठीक है जी। वो बनाने से ये होता है कि लगाने ऊपर और नीचे लगाएं। देखना पड़ेगा कि डेंटिस्ट डॉक्टर जो है वो रिकमेंड करेगा आपको कि ऊपर वाले दांत घिसते हैं ज्यादा या नीचे वाले। अगर ऊपर वाले घिसते हैं तो ऊपर लगाई जाएगी, अगर नीचे वाले घिसते हैं तो नीचे, या दोनों लगते हैं तो दोनों भी नाइट गेट बनाएंगे। नाइट गेट से ये होता है कि आपके दांत जो घिसेंगे, जो पीसना है या घिसना है, वो एक लेयर के ऊपर आ जाएगा। दांत को प्रोटेक्ट जो लेयर है वो खराब नहीं हो सकती। इसका बहुत बड़ा रीजन जो बनता है वो ये है कि आपके जो हराम मग्स है, मसल जो है वो प्रोटेक्ट करते हैं जबड़े को। जबड़े का जो ज्वाइंट है, इसके जो मसल होते हैं वो वीक हो जाते हैं। जब बॉडी के अंदर हरारत रात को सोते हुए पैदा होती है, ग्रोथिंग की, हेल्दी होने की, उस वक्त जो सर्कुलेशन ब्लड की है वो पट्ठों में और वेन में आती है, जिससे जो हड्डी के अंदर खिंचाव आता है, कभी तनाव आता है, इससे जो ना रगड़ पैदा होती है। तो इससे अक्सर पेशेंट को फालिज की शिकायत हो सकती है, अटैक भी हो सकता है। लिहाजा इसको फौरी तौर पे ये अमल करें तो जो घिसने की आदत बिल्कुल छूट जाएगी, आदत खत्म हो सकती है। मजीद कोई आपने क्वेश्चन करना हो तो जरूर कीजिएगा, हम उसके इंतजार में रहेंगे। अपना ख्याल रखें, अपने दांतों की हेल्थी का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।